प्रेमियों, ये भी रसिया लाला गुर्जर ब्रजवासी की आवाज में तो एक गोरी कहने लगी किस तरीके से, कैसे भैया? वो चंचल चपला सी चमके झीमत ली जो रसिया, चंचल चपला सी चमके झीमत ली जो रसिया। चंचल चपला सी चमके झीमत ली जो रसिया, चंपल चपला सी चमके झीमत ली जो रसिया। क्या बात है गुरुजी? क्या कह रहे विकास गुरुजी? कहने लगी गोरी वो झमझम जवानी की झमके झीमत ली जो रसिया, झमझम जवानी की झमके झीमत ली जो रसिया। वो झमझम जवानी की झमके झीमत ली जो रसिया, झमझम जवानी की झमके झीमत ली जो रसिया। मीठे बिस्से की रामा से कीमत ली जो रसिया, मीठे बिस्से की राम से कीमत ली जो रसिया। वो चंचल चपला सी चमके झीमत ली जो रसिया। रामेश्वर भाई, राजस्थान पुलिस बहुत खिलाड़ी। क्या बात है? वो दमदम पायल की दमके झीमत ली जो रसिया, दमदम पायल की दमके झीमत ली जो रसिया। क्या कह रहे गुरुजी के? बहुत अच्छे देवप्रसन्न जी। हो मुँह पे जोवन की दमके कीमत दी जो रसिया, मुँह पे जोवन की दमके कीमत ली जो रसिया। ये स्टूडियो का धमाका। हो चंचल चपला सी चमके झीमत ली जो रसिया, चंचल चपला सी चमके झीमत ली जो रसिया। आहो, और हमारी रिकॉर्डिंग करता पिंटू जैन। और कहने लगी गोरी वो माथे पेंदी की दमके कीमत ली जो रसिया, माथे पेंदी की दमके कीमत ली जो रसिया। वो मेरी कविता में यमा की कीमत दी जो रसिया, मेरी कविता में यमा की कीमत दी जो रसिया।